कैसा लगा आपको? अच्छा लगा, बढ़िया है। बढ़िया। आपको कैसा लगा प्रिंस भैया? नाइस, सॉफ्ट है, स्मूथ है और कुछ लाइट है। सबसे बड़ी बात है कि इसमें जो चीज़ है ना, केमिकल नहीं है, केमिकल फ्री है, बढ़िया है, किसी को दिक्कत नहीं होगा, नुकसान नहीं होगा। स्किन मतलब एकदम हेल्दी रहेगा और नेचुरल रहेगा। सॉफ्ट रहेगा। चलिए, थैंक यू सो मच। हाँ।